हेलो गाइस, आई एम माई एंड्रॉयड चैनल। मैं आज आपको दिखाऊंगा हाउ टू डाउनलोड एयरप्लेन गेम। ये बहुत ही अच्छा गेम है, इसीलिए बता रहा हूँ। तो सबसे पहले आप जाएंगे एसी मार्केट, सॉरी प्ले स्टोर, एंड ओपन प्ले स्टोर एंड टाइप एयर प्लेन गेम। आप जब ऐसा टाइप करेंगे तो वहाँ दिखाएंगे। आपने वो चूज़ नहीं करना, आपने चूज़ करना वन मिनट। हाँ, go on Play Store and type airplane game city. एयरप्लेन सिटी, एयरप्लेन सिटी इसे इंस्टॉल कर लेना। हमने इसे इंस्टॉल कर लिया है। देखिए, अब मैं आपको दिखाता हूँ वो। ये बहुत अच्छा गेम है। तो आप इसको ओपन करिए। देखिए, आप जैसे देख सकते हैं। देखिए, लगने वाला है, लग रहा है। आप अपनी खुद की जिट्टी बनाएंगे। मैंने इसे अभी डाउनलोड करा है। आप चाहे तो लॉगिन भी कर सकते हैं। लॉगिन करने से आपके